सो हेलो भाई, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं खेलूँगा इंडियन बाइक 3D का गेम और आज मैं मंगाऊँगा कोई दूसरी गाड़ी। चलो आज देखते हैं भाई, आज मंगाता हूँ मैं। आज चलाऊँगा मॉडिफाई थार। तो उसके लिए मैं चीट कोड लगाऊँगा 909090। ये आएगी भाई मॉन्स्टर थार, मॉन्स्टर मॉडिफाई थार। ये आ चुकी है भाई, मॉन्स्टर ट्रक आ चुका है भाई। भाई किस किस को ये अच्छा लगता है प्लीज़ लाइक करना और सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना आपको अच्छा लगता है नहीं लगता, और ये भी बताना आपको कौन सा कलर में अच्छा लगता है ये। तो चलो अब चलते हैं, अब चलाएंगे इसको भाई। वीडियो को लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर देना। ओ भाई ये क्या हो गया? वो भाई क्या जंप कर रहा है यार ये। तो गाइस अब मैं देखूंगा इसको पूरे फुल स्पीड में भगाकर और देखते हैं कितना जंप कर सकता है। फुल स्पीड में जंप करके देखूंगा गाइस मैं आज इसको। तो भाई वीडियो को लाइक कर दो यार जल्दी और चैनल सब्सक्राइब कर दो भाई। ये तो अपने आप ही कूद रहा है और ये इसकी मैक्सिमम स्पीड है 295। अब मैं इसको जंप करा के देखता हूँ 1 2 नहीं वहीं कराएंगे अपन यहाँ पे, हाँ यहाँ पर। अब इसको जंप कराने वाला हूँ भाई मैं। 295 की स्पीड है इसकी और भाई अब कराऊंगा। ये लो भाई। ओ भाई कितनी दूर गया, ओ भाई साहब, ओ भाई कितनी दूर गया। ओ ये क्या हो गया? अबे यार ये क्या हो गया? अब तो भाई नया ट्रक मंगाना पड़ेगा। तो इसको तो हटाते हैं, अब मंगाना पड़ेगा नया ट्रक। भाई कितनी ऊंचा जंप करा है भाई इसने। अब मंगाएंगे भाई दूसरा ट्रक और वो मंगाएंगे वाइट कलर का 09090। ओ भाई आ चुका है। अरे इसको कलर तो करा ही नहीं भाई। चलो कोई नहीं, चलता है ऐसे ही। चलो ये आगे भाई सामने लैम्बोर्गिनी क्या होता है, आप इसको मैं इसके ऊपर से चलते हैं आज। ले भाई ले, अब डिफेंडर की राइट से एंड करते हैं। ओ भाई ये जाएगा डिफेंडर में। अब फिर से भाई जंपिंग करने वाला हूँ, जंपिंग करेंगे फिर दोबारा लेके आता हूँ मैं गाड़ी को इनको बैक करके। ओ भाई ये क्या हो गया? ये क्या हो गया? अब कराएंगे भाई फुल स्पीड में, दोबारा देखते हैं। अरे यार फुल स्पीड में आ ही नहीं पाई यहाँ पे। ओए यार क्या। तो भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, या फिर आप चाहो कल से मैं इसको और बड़ी बनाऊँ तो कमेंट करके बताना यार। चलो ठीक है भाई, सब्सक्राइब कर देना वीडियो। तो भाई सब्सक्राइब कर देना और चैनल को लाइक कर देना भाई, वो चैनल सब्सक्राइब कर देना, वीडियो लाइक कर देना भाई।